بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال رواه الترمذي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و ستائش بڑائی اور بزرگی عظمت و کبریائی صرف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے درود و سلام ہو ہم سب کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حضرات آج خطبہ جمعہ کا موضوع ہے مال و دولت کا فتنہ مال کے دو پہلو ہیں ایک مثبت اور دوسرے منفی ایک خیر ہے اور ایک شر ہے ایک فائدہ مند ہے اور ایک نقصان دہ اور قرآن مجید میں اور احادیث میں دونوں پہلوؤں کو ذکر کیا گیا ہے مال کے بارے میں سورہ کہف کی آیت نمبر 40:6 میں اللہ نے کہا المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا مال اور اولاد یہ دنیاوی زندگی کی زینت ہے رونق ہے ضرورت ہے یہ اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے مال کو زینت کہا ہے دنیا کی زندگی کی زینت اور رونق ہے اور دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مال کو خیر اور بھلائی کہا سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا یسألونک ماذا ينفقون لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ وہ کیا خرچ کرے تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل کہا کہ تم جو بھی مال خرچ کرنا چاہتے ہو
قل ما انفقتم من خیر, یہاں خیر سے مراد مال, تم جو بھی مال خرچ کرنا چاہتے ہو تمہارے خرچ کے سب سے زیادہ اور سب سے اولین مستحق تمہارے ماں باپ. فلل والدین, اللہ نے سب سے پہلے ماں باپ کا ذکر کیا, والدین. والاقربین, تمہارے رشتہ داروں پر خرچ کرو. والیتامہ, سماج اور غریب کے جو یتیم ہیں. والمساکین, مسکینوں پر, غریبوں پر. وابن السبیل, مسافروں پر. تو اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جہاں خرچ کے بہت سارے راستے بتائے ہیں وہیں والدین کو, ماں باپ کو سب سے پہلے ذکر کیا. اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے خیر مال کو خیر کہا کہ یہ بھی خیر اور بھلائی. آدمی مال کے ذریعے بہت ساری نیکیاں کما سکتا ہے. صحیح مسلم کی ایک حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا اعطى الله احدكم خيرا فليبدا بنفسه واهل بيته. جب اللہ تعالیٰ تم میں سے کسی کو خیر عطا کرے, یہاں خیر سے مراد مال ہے, جب اللہ تعالیٰ تم میں سے کسی کو خیر عطا کرے یعنی مال و دولت سے نوازے, فليبدا بنفسه, تو اپنی ذات سے شروع کرے. پہلے اپنی ذات پر خرچ کرے, اپنی جو بنیادی ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرے. وہ اہل بیتی, اور اپنے اہل خانہ پر خرچ کرے, اپنے گھر والوں کی ضرورتوں کی پورا کو پورا کرے, ان کے جو واجبی نان و نفقہ ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کرے. آیت کریمہ میں اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کو خیر کہا ہے. معلوم کیا ہوا کہ مال کا ایک پہلو کیا ہے, کہ یہ مال انسان کی ضرورت ہے, دنیاوی زندگی کی رونق ہے, خیر اور بھلائی ہے. ہم اس مال کا صحیح استعمال کر کے, صحیح طریقے سے کما کر کے بہت ساری نیکی اور بھلائی کے کام کر سکتے ہیں. یہ مال کا ایک پہلو ہوا. دوسری جگہ قرآن ہی میں اللہ تعالیٰ نے مال کو فتنہ بتایا ہے. سورۃ تغابن کی آیت نمبر 5 میں اللہ نے کہا, انما اموالکم واولادکم فتنہ, یاد رکھو تمہارا مال, تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ, بہت بڑی آزمائش, بہت بڑا امتحان ہے. اور احادیث میں, ترمذی کی ایک حدیث میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال, اللہ تعالیٰ نے ہر امت کے لیے فتنے کا ایک سامان رکھا تھا. ہر امت کے لیے فتنے کی ایک چیز تھی, جس میں وہ امت جس فتنے میں مبتلا ہو کر ہلاک ہوئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ فتنہ تو امتی المال, میری امت کے لیے فتنہ مال ہے. میری امت سب سے زیادہ مال کے فتنے میں مبتلا ہو کر اپنے دین اور ایمان کو ہلاک کرے گی. تو اس آیت کے اندر اور حدیث میں آپ نے غور کیا کہ مال کو فتنہ بھی کہا, کہ مال یہ فتنہ ہے. تو معلوم کیا ہوا کہ اگر ایک انسان مال کو جائز طریقے سے, حلال طریقے سے کماتا ہے اور حلال راستوں میں خرچ کرتا ہے, اس کا صحیح استعمال کرتا ہے, تو یہ مال اس کے لیے باعث خیر ہے. لیکن اگر مال ناجائز طریقے سے, حرام طریقے سے کماتا ہے, جھوٹ بول کر کے, دھوکہ دے کر کے, حرام تجارت کر کے اور حرام راستوں میں خرچ کرتا ہے, فضول خرچی کرتا ہے, عیاشی کرتا ہے, ناجائز راستوں میں اس کو لگاتا ہے, تو یاد رکھیے کہ یہ مال اس کے لیے باعث شر اور فتنہ. یہ مال کے دونوں پہلوؤں کی وضاحت آپ کے سامنے کی. آپ دیکھیے مال کس طریقے سے باعث خیر ہے انسان کے لیے. اسلام کی بہت ساری ایسی عبادتیں ہیں جن عبادتوں کو مال سے جوڑا گیا ہے. ایک مال والا انسان ہی وہ عبادت کر سکتا ہے, وہ نیکی ایک مالدار انسان ہی کر سکتا ہے, غریب آدمی نہیں کر سکتا. جیسے صدقہ اور خیرات کا جو اجر و ثواب ہے, صدقہ اور خیرات کے جو فضائل ہیں, حج اور عمرہ کی جو فضیلتیں ہیں, یہ کون انسان کرے گا جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے. صحیح مسلم کی مشہور حدیث ہے, غریب صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے,
कहा अल्लाह के रसूल ज़हब अहल तसूर बिल उजूर ज़हब अहल तसूर बिल दर्जात अल उला व नईम अल मुखीम। मालदार सहाबा तो नेकियों में बहुत ज्यादा आगे निकल गए, बड़े बड़े दर्जे हासिल कर रहे। हालांकि युसल्लून कमा नुसल्ली व यसूमून कमा नसूम, जैसे हम रोजा रखते हैं वो भी रोजा रखते हैं, हम नमाजें पढ़ते हैं वो भी नमाज पढ़ते हैं, हम भी उनके बराबर नमाज रोजे का एहतमाम करते हैं। लेकिन वो मालदार हैं, अल्लाह ने उनको मालो दौलत से नवाजा है। व यतसद्दकून वला नतसद्दख, वो सदका और खैरात करते हैं, हम गरीब लोग हैं सदका और खैरात नहीं कर पाते। व युतिकून वला नुतिख, वो गुलामों को आजाद करते हैं, हम गुलाम आजाद नहीं कर पाते। वो ये हुजून वाला नहुज, वो हज उमरे करते हैं, हम हज उमरे नहीं कर पाते। वो युजाहिदून वाला नुजाहिद, वो लोग अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, हम जिहाद नहीं कर पाते। माल ना होने की वजह से हम नेकियों में पीछे रह गए, और ये मालदार साहबा माल होने की वजह से नेकियों में आगे निकल गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फर्ज नमाजों के बाद तस्बीहात पढ़ने की तालीम दी और कहा अगर ये तस्बीहात पाबंदी के साथ हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ोगे 33 मरतबा सुबहानअल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, तो तुम भी उनके बराबर नेकियों में पहुंच जाओगे। मालूम क्या हुआ कि एक इंसान बहुत सारी नेकियां माल के जरिए कमाता, माल रहेगा तभी जाकर के वो नेकी कर सकता है। तो इंसान की जिंदगी माल की जरूरत है, दुनिया की जिंदगी को गुजारने के लिए भी और नेकियां कमाने के लिए। सदके जारिया का सवाब, इंसान दुनिया से चला जाए लेकिन उसके नामे आमाल में उसके मरने के बाद भी सवाब का सिलसिला जारी रहे, कैसे करेगा जब उसके पास माल रहेगा। मस्जिद की तामीर कर दी, मस्जिद बनाने में हिस्सा लिया, कोई रिफाही काम कर दिया जिससे लोग फायदा उठाते रहेंगे, मर जाएगा दुनिया से चला जाएगा लेकिन उसके नामे अमाल में अजर व सवाब जारी रहेगा। ये सदके जारिया का सवाब हासिल करने के लिए माल की जरूरत है। सही मुस्लिम की हदीस है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा मातल इंसानु इनकता अनहु अमलुहु इल्ला मिन सलासतिन इल्ला मिन सदकतिन जारिया औ इल्मिन युनतफउ बिही औ वलदिन सालिहिन यदउ लह। तो सदके जारिया का सवाब हासिल करने के लिए माल की जरूरत है। आइए हम आपके सामने चंद असलाफ कराम की जिंदगियों का हवाला दें जिन्होंने इबादत करने के साथ, नमाज रोजे की पाबंदी करने के साथ मेहनत से माल कमाया, तिजारत की, कारोबार किया और उस माल का सही इस्तेमाल किया। बड़े बड़े सहाबा अब्दुर्रहमान बिन औफ, मैं ये बात इसलिए बताना चाहता हूं, बहुत सारे लोगों की यह गलत फहमी रहती है कि माल फितना है, माल फितना है, यकीनन फितना है। हम अभी उसके उस पहलू पर आएंगे, लेकिन माल इंसान की जरूरत भी है। माल के जरिए इंसान बहुत सारा नेकी और बहुत सारे अजर व सवाब कमा सकता है। बड़े बड़े सहाबा जो इबादत में, जुहद व तकवा में बड़े आला मकाम पर थे, लेकिन उन्होंने माल के जरिए, बहुत बड़े बड़े मालदार साहबी भी, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक बड़े मालदार ताजिर साहबी, उन्होंने अपनी मौत के वक्त वसीयत की हर बदरी साहबी को 400 दीनार दें। वसीयत, हर बदरी साहबी को जो बद्र में शरीक हुए 400 दीनार मेरी तरफ से दें। अलबिदाया व निहाया में है कि उस वक्त बदरी साहबा 100 की तादाद में जिंदा थे, 100 बदरी साहबा। मौजूदा हिसाब से अगर उनके उस वसीयत के माल का अंदाजा लगाया जाए तो 40 करोड़ बनते हैं, 40 करोड़ जो उन्होंने अपनी मौत के वक्त बदरी सहाबा के लिए सिर्फ वसीयत की थी। ये उनका पूरा माल नहीं है 40 करोड़, ये उनकी वसीयत का माल है। और आपको मालूम होना चाहिए कि वसीयत आदमी सिर्फ 1/3 की करता है, अपने पूरे माल में से सिर्फ 1/3 हिस्सा करता है और करना उसके लिए जायज, 1/3 माल। ये अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की प्रॉपर्टी है, सिर्फ वसीयत की एक मिसाल। ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इंतकाल करते हैं, उनकी वफात के बाद उनकी एक बीवी को वरासत में, बीवी को और भी बहुत सारे वारिसीन हैं,
उनकी एक बीवी को वरासत में उनकी तरफ से अपने शौहर के माल में से 12 लाख दीनारों दिरहम मिले, 12 लाख। और उनके पास 4 बीवियां थी, उनकी कुल आमदनी का तखमीना लगाया जाए अगर मौजूदा हिसाब से तो 5 करोड़ 2 लाख बनते हैं। आप और भी फरमाइए, सहाबे किराम जो ईमान जुहद और तकवा की जिनकी मिसालें दी जाती हैं, लेकिन उन्होंने तिजारत की, कारोबार किया, माल जमाया और उस माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च किया, जहां अपनी जरूरतें पूरा की, अपने बीवी बच्चों पर खर्च किया, वही उस माल के जरिए नेकी और भलाई के बहुत सारे काम किए। नौजवानों के लिए इसमें बहुत बड़ी नसीहत और पैगाम है, वो नौजवान जो बेरोजगारी में मुब्तला है, काम धंधा नहीं करते, तिजारत और कारोबार नहीं करते, मेहनत से जी चुराते हैं, वालिदैन के लिए भाइयों के लिए बोझ बने रहते, वालिदैन की प्रॉपर्टी पे जिंदगी गुजारने को अपनी जिंदगी का बहुत बड़ा सरमाया समझते, उनकी पूरी फिक्र माँ बाप की प्रॉपर्टी को हजम करने की फिक्र होती। अल्लाह ने ताकत दी, अल्लाह ने सलाहियत दी, आप कमाइए माल। साहब इकराम जहां इबादत करते थे, नेकियां करते थे, नमाज रोजे की पाबंदी करते थे, अल्लाह की राह में जिहाद करते थे, वही मेहनत करके, मजदूरी करके, तिजारत करके, कारोबार करके माल कमाते थे और इस माल का सही इस्तेमाल करते थे। हजरत उस्मान बिन अफान रज़ी अल्लाहु तआला एक बड़े सखीम साहबी, सिर्फ जंगे तबूक के मौके पर उन्होंने जो माल खर्च किया, एक जंग में 100 घोड़े उन्होंने दिए, 100 घोड़े अल्लाह की राह में साजो सामान के साथ, 900 ऊंट दिए, 900 ऊंट और 5.5 किलो सोना उन्होंने खर्च किया सिर्फ गज़वे तबूक के मौके पर, एक जंग में 29.5 किलो चांदी उन्होंने दिया गज़वे तबूक के मौके पर। आप गौर फरमाइए, 1000 दीनार सोने के सिक्के लाकर के तिर्मिज़ी की हदीस में हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन में रख दिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने के उन सिक्कों को अपने हाथ में रख करके उनको घुमाते फिराते गिनते जाते और कहते, मा ज़र्र उस्मान मा अमिल बाद अल्यौम मर्रतैन। 2 मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात कही, कहा कि उस्मान गनी ने अपने माल के जरिए इस्लाम की इतनी खिदमत कर दी है कि आज के बाद अगर वो कोई काम, कोई भी अमल ना करें, जो चाहे करें, उनको नुकसान नहीं होगा। उनकी ये कुर्बानियां, उनकी ये खिदमत, उनकी मगफरत के लिए, आखिरत की कामयाबी के लिए काफी। एक जंग के लिए उन्होंने, उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, इतना सारा माल खर्च किया। हजरत सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह जो किबारे ताबईन में से, बड़े ताबईन में से, वो कहते हैं, ला खैरा फीमन ला यतलुबुल माल, उस शख्स में कोई भलाई नहीं है, वो बेकार इंसान है जो अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए, अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत के लिए, अपने कर्जे की अदायगी के लिए, अपने हुकूक की अदायगी के लिए, अपने माँ बाप पर खर्च करने के लिए, अपने बीवी बच्चों पर खर्च करने के लिए, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए जायज और हलाल तरीके से मेहनत करने की कोशिश नहीं करता, ऐसे इंसान के अंदर कोई खैर और भलाई। आज आप देखिए कितने ऐसे लोग हैं जो बीवी बच्चों, उनकी जिंदगी में वो उनके बच्चे यतीम महसूस करते हैं अपने आप को, उनकी बीवियां बेवा अपने आप को महसूस करती, क्यों? इसलिए कि उनके पास मेहनत करने का कोई जज्बा नहीं, लेकिन बड़ी बड़ी ख्वाहिशें, बड़े बड़े अरमान हैं, जिंदगी गुजारने का तरीका उनका देखिए, उनकी लाइफ स्टाइल आप देखेंगे, वक्त के बड़े मालदार नजर आते, हालांकि कर्जों के बोझ तले उनकी जिंदगियां दबी हुई, पहाड़ के बराबर कर्ज उनकी जिंदगियों में है, लेकिन फिर भी उनको गैरत और शर्म नहीं आती। बीवियों की जिंदगियां परेशान, बच्चे शर्मिंदगी की जिंदगी गुजार रहे हैं, घुट घुट के रो रहे हैं, लेकिन है कि उसको शर्म नहीं आती और अपने बीवी बच्चों की जरूरतों को पूरा करने के लिए मेहनत और मजदूरी नहीं करते। सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, ला खैर फी मन ला यतलुबुल माल, जो शख्स अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए माल कमाता नहीं है, मेहनत कोशिश नहीं करता है, ऐसे शख्स में कोई भलाई नहीं। सुफियान बिन उयना रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लैस मिन हुब्बित दुनिया अन तत्लुबा मिन्हुमा युस्लिहुका, दुनिया की मोहब्बत यह नहीं है, कोई शख्स इसको दुनिया की मोहब्बत
ना समझे कि ये शख्स दुनिया का बड़ा हरीस और लालची है। अगर कोई शख्स अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए माल जमा करता है, माल कमाता है, तिजारत करता है, कारोबार करता है, कोशिश करता है, अगर कोई शख्स अपने मसाइल को हल करने के लिए, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए माल कमाता है, मेहनत करता है, तो इसको दुनिया की मोहब्बत और माल की हिर्स नहीं कहा जाए। इसलिए कि उसकी जरूरतें, उसकी जिंदगी में उसके साथ मसाइल हैं। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह, वक्त के एक बड़े मुहद्दिस, आज से 12 सदी पहले उन्होंने कहा था, आज के दौर में तो उसकी और ज्यादा जरूरत बढ़ गई। 12 सदी पहले सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, अल माल फी ज़मानिना हादा सलाहुल मोमिनीन, आज के इस जमाने में मोमिनों के लिए, अहले ईमान के लिए माल की जरूरत, ये माल मोमिनों के लिए हथियार है। बगैर माल के इंसान दीन और ईमान पर बाकी नहीं रह सकता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम की दुआओं में एक दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल कुफ्र वल फख्र, ऐ अल्लाह हमें कुफ्र और फख्र और मोहताजगी से पनाह चाहता। उलमा ने लिखा है कि कुफ्र के साथ फख्र, गरीबी से क्यों पनाह मांग रहे हैं? इसलिए कि इंसान ज्यादा फख्र और मोहताजगी, ज्यादा माशी तंगी और परेशानी, जब आदमी मजबूर हो जाता है, बसा औकात अपने दीन और ईमान को बेच देता है, आदमी कुफ्र की तरफ पलट जाता है। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, मालूम क्या हुआ कि माल इंसान की जरूरत है। हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला सहाबी रसूल इस्लाम कबूल किए। इस्लाम कबूल करने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको एक जंग में भेजना चाह रहे थे, कहा कि इस जंग में जाओ, जंग फतेह होगी तो तुमको माल गनीमत मिलेगा, तुम उससे फायदा उठाना। अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला ने कहा, अल्लाह के रसूल, मैं इस्लाम की मोहब्बत में, दीन की मोहब्बत में इस्लाम कबूल किया हूं, माल की मोहब्बत में मैं इस्लाम कबूल नहीं किया हूं कि मैं माल कमाऊं। तो उस वक्त अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, निअमल मालु सालेह लिल मरई सालेह, अगर जायज और हलाल तरीके से कमाया हुआ माल किसी अच्छे नेक इंसान के हाथ में मिल जाए तो क्या ही अच्छा। जायज और हलाल तरीके से कमाया हुआ माल कोई नेक इंसान अगर पा जाए तो क्या ही अच्छा, वो उस माल के जरिए बहुत सारी नेकियां कमा सकता है, इस्लाम की बड़ी बड़ी खिदमत कर सकता है। इसलिए माल भी इंसान की जरूरत है, जैसे दुनियावी जरूरत है वैसे इंसान आखिरत बनाने के लिए, नेकियां कमाने के लिए, बहुत सारी इबादतें करने के लिए उसको माल की जरूरत है। इसीलिए कुरान मजीद में बाकायदा जायज और हलाल तरीके से माल कमाने के लिए कस्बे हलाल की तरगीब दिलाई गई, फैदा खुजियत सलात फंतशरू फिल अर्ज वबतगू मिन फज़लिल्लाह, जब नमाज से फारिग हो जाओ, अल्लाह की जमीन में फैल जाओ और अल्लाह की रोजी तलाश करो, मेहनत करो। और अच्छे सच्चे अमानतदार ताजिरों की बड़ी फजीलतें बयान की गई, अच्छे सच्चे अमानतदार ताजिर कल क़यामत के दिन नबियों और सिद्दीकीन और शोहदा के साथ होंगे, उनका इतना बड़ा मकाम है। तो ये मालो दौलत का एक पहलू है। हमें इस्लाम की ये तालीम है कि हम माल कमाएं, मेहनत करें, कारोबार करें, तिजारत करें, जायज और हलाल तरीके से कमाएं और इसका सही इस्तेमाल करें, इस माल को अपने लिए बाई से खैर बनाएं। लेकिन एक बात याद रखें कि माल की मोहब्बत इंसान के दिल में फितरी तौर पर डाल दी गई है। माल की मोहब्बत इंसान के दिल में फितरी है। कुरान मजीद में सूरह फजर में अल्लाह ने फरमाया, वो तो हिब्बुनल माल हुब्बन जम्मा, तुम माल से बहुत ज्यादा बे इंतहा मोहब्बत करते हो। मेरा कमाया हुआ माल है, मैंने इसके पीछे दिन रात मेहनत की है, आदमी को उस माल से मोहब्बत होती है। कुरान में अल्लाह फरमा रहा, सूरह आदियात में अल्लाह कहता है, वइन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद, यहां भी अल्लाह ताला ने माल को खैर कहा, वइन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद, माल की मोहब्बत इंसान के दिल में बड़ी सख्त होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा माल की मोहब्बत इंसान के दिल में कैसी होती है। सही बुखारी की हदीस है, लौ कान लिब्ने आदम वादियान मिन मालिन लबतगा सालिसा वला यमलौ जौफ अब्ने आदम इल्ला तुराब व यतूबुल्लाहु अला मन ताब। बाज़ रवायतों में माल है और बाज़ रवायतों में ज़हब का लफ्ज़ है। अगर किसी इंसान को एक वादी माल या एक वादी भर करके सोना मिल जाए, अगर एक इंसान को एक
दो वादी भर करके माल या सोना मिल जाए लब तगा सालिसा, तो तीसरी वादी की ख्वाहिश करेगा। उसकी आरजुएं भरने वाली नहीं है, उसकी ख्वाहिशें पूरी होने वाली नहीं है। दो मुकम्मल हुआ तो तीसरे की ख्वाहिश करेगा। इस तरीके से जिंदगी भर आरजुएं करता जाएगा करता जाएगा, यहां तक कि उसकी मौत हो जाएगी, खबर में दफना दिया जाएगा, उसकी सारी आरजुएं खत्म हो जाएगी। तो खबर में जाने तक इंसान माल की तमन्ना करता रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुस्लिम की हदीस है, दो चीजों की मोहब्बत, कल्ब शेख शाबुन अला हुब इस्नतैन, हुब्बुल आयश वल माल। आदमी जैसे ही अपनी मौत से करीब होते रहता है, बुढ़ापे की जिंदगी में पहुंचता है, उसकी जिंदगी का खात्मा होने वाला है, लेकिन उसकी दो आरजुएं बढ़ती जाती हैं, उसकी दो आरजुएं बढ़ती जाती हैं, हुब्बुल आयश, ज्यादा लंबी उम्र, दुनिया में ज्यादा जीने की मोहब्बत ख्वाहिश, वल माल, और माल की मोहब्बत। अभी दो प्रॉपर्टी बनाया है, तीसरे की ख्वाहिश करेगा, चार घर लिखाया है, पांचवें घर लिखाने की ख्वाहिश करेगा। जैसे जैसे वो मौत के करीब पहुंच रहा है, उसकी बुढ़ापे की जिंदगी खत्म हो रही है, उसकी आरजुएं, उसकी तमन्नाएं, उसकी ख्वाहिशें और बढ़ती जाए। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, मालूम यह हुआ कि इंसान के दिल में माल की मोहब्बत फितरी तौर पर डाल दी गई। लेकिन एक माल, एक मोमिन का किरदार क्या होना चाहिए? एक मोमिन माल और दौलत को अपनी जिंदगी की जरूरत समझता है, एक मोमिन माल और दौलत को अपनी जिंदगी की जरूरत समझता है, वो अपनी जिंदगी का उसे मकसद नहीं समझता। दोनों में फर्क है। एक मोमिन इंसान माल और दौलत को अपनी जिंदगी की जरूरत समझता है, वो उसे अपनी जिंदगी का मकसद नहीं बनाता। जरूरत अलग है, मकसद अलग है। हमारी जिंदगी का मकसद तो अल्लाह की इबादत, हमारी जिंदगी का मकसद ये दुनिया नहीं है। एक मोमिन की नजर हमेशा आखिरत पर होती, एक मोमिन हमेशा आखिरत की फिक्र करता, वो दुनिया के पीछे नहीं भागता। माल और दौलत हमारी जिंदगी की जरूरत है, हमारी जिंदगी का मकसद नहीं है। इस बात को हमें समझने की जरूरत है। और जो शख्स माल और दौलत को अपनी जिंदगी का मकसद बना लेता है, और मकसद बना करके अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की इबादत से, नमाज रोजे की पाबंदी से, आखिरत की फिक्र से गाफिल हो जाता है, तो याद रखिए कि असल खसारा और नुकसान उठाने वाला इंसान वही। कुरान मजीद में सूरह मुनाफिकून में अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिका फ़औलाइका हुमुल ख़ासिरून। ईमान वालों, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना करे। माल की मोहब्बत में आकर के, माल के पीछे पड़ करके, औलाद के पीछे पड़ करके तुम अल्लाह के जिक्र से, आखिरत से गाफिल ना हो। अगर कोई ऐसा किया, माल को अपनी जिंदगी का मकसद बना करके उसके पीछे लग करके आखिरत से गाफिल हो गया, अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो गया, तो अल्लाह ने वईद सुनाई है, फौलाइका हुमुल खासिरून, असल खसारा और नुकसान उठाने वाले यही लोग। सूरह तकासुर पढ़िए, अल्लाह क्या फरमाता है, अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ तालमून थुम्म कल्ला सौफ तालमून। ज्यादा की हिर्स, ज्यादा माल जमा करने की फिक्र ने तुमको जिंदगी भर ईमान से, अमले सालेह से, आखिरत से, अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की इबादत से गाफिल रखा। यहां तक कि जिंदगी भर हिर्स में रह गए, मौत हो गई, खबर के हवाले हो गए। अल्लाह वार्निंग देता है, कल्ला सौफ तालमून थुम्म कल्ला सौफ तालमून, अन करीब तुम अपने अंजाम को जान लोगे, तुम्हारा अंजाम क्या होगा अन करीब तुम्हें मालूम हो जाएगा। दो मरतबा अल्लाह ने कहा, कल्ला सौफ तालमून थुम्म कल्ला सौफ तालमून। तो मालूम यह हुआ कि इंसान के दिल में माल की मोहब्बत तो है, लेकिन यह माल हमारी दुनियावी जिंदगी की जरूरत है, यह हमारी जिंदगी का मकसद नहीं। हम इसको जरूरत समझ करके इसके पीछे जाए, मकसद इसको ना बनाए, और इसके पीछे पड़ करके अल्लाह के जिक्र से और आखिरत से कभी गाफिल ना हो। वरना याद रखें, जो लोग माल के हिर्स और लालच में मुबतला हैं और माल के पीछे पड़ करके, दुनिया के पीछे पड़ करके अल्लाह के जिक्र से गाफिल होते हैं, ये माल और दौलत की हिर्स और लालच, दुनिया की बेपनाह मोहब्बत, याद रखें, दुनिया में भी हमारे लिए तबाही है, हमारे जिंदगी के चैन और सुकून को गारत करने वाली है, और आखिरत में भी हमारे लिए बर्बादी।
सबसे बड़ी तबाही, सबसे बड़ी बर्बादी जो इस माल के हिर्स से होने वाली है वो हमारे दीन और ईमान की तबाही, हमारा दीन और ईमान जाए हो जाएगा। ये ऐसी माल और दौलत की हिर्स और लालच, दुनिया की बेपनाह मोहब्बत, ये सारी बुराइयों की जड़। इंसान जो भी बुराई करता है उसके पीछे यही सबब हुआ करता है। सही बुखारी की हदीस पे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याती अलन्नास ज़मानुन ला युबालिल मरु मा अखज़ मिन्हु अमिनल हलाल अम मिनल हराम। लोगों पर एक जमाना ऐसा आने वाला है कि इंसान इस बात की मुतलक परवाह नहीं करेगा कि वो माल कहां से कमा रहा है, माल कहां से हासिल कर रहा है, हलाल तरीके से या हराम तरीके से, उसको इसकी कोई परवाह नहीं। बस उसका एक टारगेट, मुझे ये बनना है, मुझे ये हासिल करना है, मुझे अपनी जिंदगी में इतनी प्रॉपर्टी बनाना है। वो अपना टारगेट पूरा करने के लिए किसी चीज की परवाह नहीं करेगा, झूठ बोलेगा, धोखा देगा, हराम तरीके से तिजारत करेगा, लोगों पर जुल्म और ज़्यादती करेगा, किसी का हक मारेगा, सारी बुराइयां वो करने के लिए तैयार हो जाएगा। बस उसको दुनिया की मोहब्बत है अपने टारगेट को पूरा करना। ला युबालिल मरु मा अखज़ मिन्हु अमिनल हलाल अम मिनल हराम। नबी सही बुखारी की हदीस है, अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहरीन भेजे थे जिजिया वसूल करके लाने के लिए। वसूल करके लाए, सहाबे किराम को पता चल गया। फजर की नमाज में सहाबे किराम हस्बे मामूल मस्जिद में आए, नमाज से फारिग होने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आकर के बैठ रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी हरकतों को देखकर समझ रहे हैं कि शायद इनको पता चल गया है कि बहरीन से जिजिया आया, माल आया और इनके दरमियान अभी तकसीम होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि शायद तुम्हें मालूम हो गया। कहा हाँ अल्लाह के रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इत्मीनान रखो, बहरीन से माल आया है और तुम्हारे दरमियान तकसीम होने वाला है। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नसीहत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फवल्लाहि लल फक्र अख्शा अलैकुम वलकिन अख्शा अलैकुम अन तुबसत अलैकुम अद्दुनिया कमा बुसितत अला मन काना क़ब्लकुम फतनाफसूहा कमा तनाफसूहा फतुहलिककुम कमा अहलकतहुम। कहा कि मैं तुम्हारे ऊपर ऐ सहाबा फख्र मोहताजगी से नहीं डरता कि तुम गरीब और फकीर हो जाओगे, तुम्हारे पास माल नहीं रहेगा, बल्कि मैं तुम्हारे ऊपर इस बात से डरता हूं कि दुनिया तुम्हारे ऊपर कुशादा कर दी जाएगी, मालो दौलत के दरवाजे तुम्हारे लिए खोल दी जाएंगे, खूब माली एतबार से तुम्हारी जिंदगी में खुशहाली और तरक्की आएगी। तुम माल को हासिल करने में एक दूसरे से मुकाबला शुरू कर दोगे और जब तुम दुनिया के पीछे पड़ने के लिए माल और दौलत को जमा करने के लिए एक दूसरे से मुकाबला आराई शुरू कर दोगे तो यह माल की मोहब्बत तुम्हें वैसी ही हलाको बर्बाद कर देगी जैसे तुमसे पहले के लोगों को हलाको बर्बाद कर। ये तमाम बुराइयों की जड़ है। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में फतुहात का सिलसिला बड़ी तेजी से बढ़ रहा था, मुल्कों को फतेह कर रहे थे और फतेह के नतीजे में माल गनीमत बहुत ज्यादा आ रहा था और साहब इकराम की जिंदगियों में बड़ी खुशहाली आ रही थी। लोग खुश हो रहे थे कि फतुहात का सिलसिला बढ़ रहा है, ज्यादा से ज्यादा हमको माल गनीमत मिल रहा है। एक दिन उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु वक्त का खलीफा बैठकर ज़ारो ख़तार रो रहा है। लोगों ने कहा खुशहाली का जमाना है, फतुहात का सिलसिला तेजी से बढ़ रहा है, आखिर ऐसे आलम में आप क्यों रो रहे हैं, क्या बात है? उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा ऐ साहबा, मेरी दूरबीन निगाहें जो देख रही हैं वो तुम नहीं देख रहे हो, जो अंजाम मुझे मालूम है वो तुम्हें मालूम नहीं। याद रखो जब इंसान के पास माल आता है तो माल तनहा नहीं आता, बल्कि जब इंसान के पास माल आता है तो माल अपने साथ फितने लाता है। माल जब अपने साथ आता है तो नफरतें और अदावतें लाता है, जब माल इंसान के पास आता है तो बुग्ज़ और हसद और बहुत सारी बुराइयां अपने साथ आता। कहा एक छोटी फैमिली, भाई बहन, घर के सारे अफराद एक वक्त तक बड़े प्यार और मोहब्बत से मिलजुल करके जिंदगी गुजारते, जैसे ही उनकी जिंदगियों में खुशहाली आती है एक एक आदमी तरक्की करते जाता है, खानदान में उस फैमिली में नफरत और अदावत का सिलसिला शुरू हो जाता और लोगों की जिंदगी गुजारने का सलीका बदल जाता। एक वक्त था बड़े प्यार और मोहब्बत से मिलकर की जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन सबकी कमाई बढ़ने लगी, उनकी जिंदगियों में खुशहाली आने लगी, बाकायदा वो अपने रिश्तेदारों को, भाई बहनों को भूल जा रहे और
उनके दरमियान एक दूसरे से हसद और नफरत शुरू हो गई। जब माल इंसान के घर में आता है, इंसान की फैमिली में आता है, हमारे खानदान में आता है, तो अकेले नहीं आता बल्कि अपने साथ फितने और बलाएं लेकर के। इस अंजाम को सोच करके हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़ारो ख़तार रो रहे थे। माल की हिर्स इंसान के दीन और ईमान को कितना नुकसान पहुंचाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देकर के कहा, माल और वहदे की हिर्स, माल और वहदे की हिर्स इंसान के दीनों ईमान के लिए कितना नुकसान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, दो भूखे भेड़ियों को बकरियों के किसी रेवण में छोड़ दिया जाए, भूखे भेड़िए जो बकरियों के दुश्मन हैं पहुंचते ही उनको लुकमा बना लेंगे, और वो भी भूखे भेड़िए, नुकसान यकीनी, फौरन बकरियों को खा लेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसाल देकर कह रहे हैं, दो भूखे भेड़ियों से बकरियों को उतना नुकसान नहीं होगा जितना नुकसान माल और वहदे की हिर्स से इंसान के दीनों ईमान को पहुंचता। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, जो इंसान माल का हरीस होता है और जो इंसान वहदे का हरीस होता है, वो कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है। आज आप देखिए उनकी जिंदगियों में कैसी कैसी सियासत, कैसी कैसी गंदगियां उनकी जिंदगियों में भरी पड़ी, जो माल का हरीस होता है और जो उहदा और मनसब का हरीस होता। इसलिए मालो दौलत की हिर्स लालच और दुनिया की बेपनाह मोहब्बत इंसान के दीनों ईमान पर सबसे पहले अटैक करती, उसके दीनों ईमान को नुकसान होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, ये भी ओ दीन हूं प्यार जिम्मिन दुनिया, एक इंसान अपना दीनों ईमान दुनिया के मामूली फायदे के लिए बेच देगा, दुनिया के मामूली फायदे के लिए अपना दीन बेच देगा, झूठी कसम खा लेगा, धोखा देगा। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, इसका दूसरा नुकसान यह है कि मालो दौलत इंसान को मुतकब्बिर, सरकश और जालिम बना देती है। जब इंसान के पास माल बढ़ते जाता है, इंसान के अंदर गुरूर आता है, तकब्बुर आता है और इंसान लोगों पर जुल्म करना शुरू कर देता है। कुरान मजीद में सूरह अलक में हम बारहा पढ़ते हैं इस आयत को, कल्ला इन्नल इंसान लयतगा अर्राहु इस्तगना। जब एक इंसान अपनी जिंदगी में खुशहाली देखता है, मालदारी उसकी जिंदगी में आती है, तो उसकी जिंदगी में सरकशी आ जाती है, इंसान सरकश बन जाता है। सूरह कलम में अल्लाह ताला ने वलीद बिन मुगीरा के उस काफिर के नौ बुरे सिफात जिक्र किए, नौ बुरी आदतें उसके अंदर थी। बैक वक्त अल्लाह ने कहा, वला तुते कुल्ल हल्लाफ महीन हम्मास मशाइम बिन अमीन मन्ना इल्लिल खैर मुतदिन अफीम उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़लीम। ये नौ बुरे सिफात, गंदी आदतें उसके अंदर थी। अल्लाह ताला ने कहा, ये एक शख्स के अंदर ये नौ बुरे सिफात क्यों पाए जाते हैं? अनकान ज़ा माली व बनीन, इसलिए कि उसको अपने माल और अपनी औलाद पर बड़ा फख्र था, वो अपने माल और अपनी औलाद पर फख्र करता था, जिसके नतीजे में इसके अंदर ये सारी बुराइयां पाई जाती। तो माल इंसान को सरकश, मुतकब्बिर और जालिम बना देता है, इंसान लोगों पर जुल्म करता है। अभी तुर्की के हालिया जलजले में हमारे लिए सबक है। अभी सोशल मीडिया पर ये तस्वीरें वायरल हुई, एक शख्स अपने हाथ में तीन रोटियां लिए खड़ा है, 40 सेकंड पहले वो शख्स तीन मकानात का मालिक था, तीन बिल्डिंगें उसके हाथ में थी, उतनी बड़ी प्रॉपर्टी का मालिक था। 40 सेकंड पहले जिसके पास तीन बड़े बड़े मकानात थे, 40 सेकंड के जलजले के बाद उसके हाथ में तीन रोटियां लिए खड़ा था, और वो भी किसी दूसरे इंसान की दी हुई थी। दूसरा इंसान उसकी मदद के लिए तीन रोटियां उसके हाथ में देकर के गया, लिए खड़ा है, अफसोस करता है कि 40 सेकंड पहले मैं तीन घरों का मालिक था, इतनी बड़ी जायदाद मेरे पास थी, आज 40 सेकंड के बाद अल्लाह ने मुझे क्या से क्या बना दिया, आज खाने के लिए मैं तरस रहा हूं, दूसरे लोग मेरी मदद करके जा रहे हैं, मेरे हाथ में तीन मकान की जगह तीन रोटियां। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, एक तुर्की शहरी कहता है इस जलजले के सबक में, एक तुर्की शहरी कहता है कि जलजले से तीन दिन पहले मेरे मालिक मकान ने मेरे मकान के किराए में इजाफा कर दिया, और वो उतना किराया मुझे भरने की ताकत नहीं थी, मजबूर करके उसने मेरे मकान को छुड़ा दिया और मुझे निकाल दिया मकान से। तीन दिन के बाद जब जलजला आया, वो बिल्डिंग तहस नहस हो गई, जमीन पोस हो गई, हम लोग एक खेमे में पनाह लिए हुए थे, और उस खेमे में वो मेरा मालिक मकान भी आराम कर रहा था, मजबूर और मासूर था, मैं अपने उस मालिक मकान की खिदमत कर रहा था। उसने आंसू बहाते हुए कहा
कि मैंने इस बंदे को 3 दिन पहले अब उसके घर के किराए को बढ़ा करके उस पर जुल्म किया, उसको घर छुड़ाया, आज हम दोनों एक जगह एक खेमे में बेसहारा मजबूर बैठे हुए हैं। उसने कहा, काश कि मेरे पास वो बिल्डिंग आज होती तो आज वो बिल्डिंग में तेरे नाम कर देता था, लेकिन वो बिल्डिंग मेरे हाथ से चली गई। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, अल्लाह के हाथ में, अल्लाह की कुदरत में सब कुछ है। वक्त के बड़े से बड़े मालदार और रईस इंसान को सिकंडों में मिनटों में अल्लाह ताला वक्त का भिखारी और गरीब बनाने पर कादिर है। इसलिए अपने माल पर, अपनी ताकत पर, अपने सेहत पर और अपने वहदों पर नाज मत करो, फखर मत करो। उतारने वाला, चढ़ाने वाला, इज्जत देने वाला, जलील करने वाला अल्लाह ताला है। हर चीज का मालिक अल्लाह है, सारी चीजें अल्लाह के हाथ में। और मालो दौलत की ये हिरस लालच, दुनिया की बेपनाह मोहब्बत बीवी बच्चों को भी नाफरमान और मगरूर बना देती है। दुनिया की मोहब्बत लालो और मालो दौलत की हिरस लालच, इसका असर बीवी बच्चों पर पड़ता है। वो आप देखिए, कितनी ऐसी औरतें हैं, कितनी ऐसी औरतें हैं जिनकी नजर अपने शौहरों के सिर्फ माल पर होती है, सिर्फ माल पर रहती। जब तक शौहर के पास माल है, जब तक शौहर के पास कमाई है, जब तक शौहर के पास सेहत और ताकत है, उसके साथ बड़े प्यार और मोहब्बत से खुशगवार तरीके से जिंदगी गुजारेंगी। जैसी ही माल, जैसी ही शौहर कमजोर हो गया, तिजारत में लॉस हो गया, नुकसान हो गया, परेशान हो गया, शौहर का साथ छोड़ देंगी। औरत की मोहब्बत शौहर के माल पर पड़ी, माल का असर औरतों पर पड़ता है, बच्चों पर पड़ता है। आज कितने बच्चे ऐसे हैं जो अपने बाप की प्रॉपर्टी पर नजर जमाए हुए हैं। बाप मरे कि अपने बाप की प्रॉपर्टी से मैं आयश जिंदगी भर करूं। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, कहने वाले ने कहा, क्या जरा सी तबीयत खराब हुई मेरी, जरा सी तबीयत खराब हुई मेरी, मेरे बच्चे वकील बुला लाए तबीब से पहले। बाप बीमार पड़ता है, बाप को हार्ट अटैक होता है, बीमार पड़ता है, बच्चे डॉक्टर बुलाने से पहले लायर बुला करके लाते हैं उस बाप की छोड़ी हुई प्रॉपर्टी को सेटल करने के लिए। बच्चे बाप की मौजूदगी में उस बाप का माल, कमाया हुआ माल उसके लिए उसकी नजरों के सामने फितना बन जाता, और उसकी नजरों के सामने वो माल उसके लिए फितना बन जाता। बाप कमाया हुआ माल प्रॉपर्टी छोड़कर जाता है और उसके बच्चे उसके कमाए हुए माल में अय्याशी करते हैं और गुनाहों में जिंदगी गुजारते हैं। उनको नेक तौफीक नहीं होती कि अपने बाप, जिसके बहुत सारी कुर्बानियां हैं, जो माँ बाप अपनी औलाद के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं, उनके पीछे अपना दुख दर्द सब कुछ बर्दाश्त करते हैं। बाप धूप में जलता है, घर में मां चूल्हे पर जलती है, तब जाकर के किसी घर में एक औलाद पनपती है और एक औलाद की परवरिश होती है। लेकिन ये औलाद मां बाप की कुर्बानियों और उनके एहसानात को समझने वाली नहीं, उनकी नजर हमेशा और मां बाप की प्रॉपर्टी पर लगी रहती है। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, इसमें मां बाप का भी बहुत बड़ा कसूर है। मां बाप ने अपनी जिंदगी भर सिर्फ बच्चों को बनाने की फिक्र की, सिर्फ बच्चों के लिए प्रॉपर्टी बनाने की फिक्र की, लेकिन बच्चों को बनाने की फिक्र नहीं की। इसलिए मैं जाते जाते इस खुतबे के आगाज में आपसे एक नसीहत करता हूं मां बाप को, कि बच्चों को ज्यादा बनाने की फिक्र करो, बच्चों को ज्यादा बनाने की फिक्र करो, बच्चों के लिए ज्यादा बनाने की फिक्र मत करो। मैं ये भी नहीं दावत दे रहा हूं कि आप अपने बच्चों को गरीब और फकीर बना करके जाइए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 दिन भी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा था, इन्नका अंतज़र वरसतका अग़निया खैरुन लहुम मिन अंतज़रहुम आलतन यतकफ़फ़ून अन्नास। तुम अपने बच्चों को, अपने वारिसिन को खुशहाल छोड़ करके जाओ, ये बेहतर है इस बात से कि तुम उनको गरीब और फकीर बना करके जाओ। लेकिन अपने भी बच्चों के लिए हम इतना भी ना मरे, अपने भी बच्चों के लिए हम इतना ज्यादा उनके पीछे ना पड़े कि हम अपनी आखिरत को बर्बाद करते। आज हमें यह फिक्र होती है, मैंने अपने भी बच्चों के लिए क्या बनाया, मेरे पास क्या प्रॉपर्टी है। हर एक इंसान यह सवाल क्यों नहीं करता कि मैंने अपनी आखिरत के लिए क्या बनाया। हमने ये बनाया, हमने वो बनाया, हमने ये बनाया, लेकिन हमने अपनी आखिरत के लिए क्या बनाया। बीवी बच्चे कुरान मजीद में सूरह हाक्का में अल्लाह ताला फरमाता है, मा अगना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया। क़यामत के दिन इंसान अफसोस करेगा, जिस बीवी बच्चे के पीछे पड़ करके मैंने अपनी आखिरत बर्बाद, मैं झूठ बोलता था, नमाजें छोड़ देता था, रोजू की कजा करता था, जायज नाजायज की तमीज नहीं करता था, आज मेरे बीवी बच्चे मुझे काम नहीं आ रहे,
खबर के हवाले मुझे तने तनहा छोड़कर चले गए। आज मेरी जिंदगी की नेकियां मुझे काम आने वाली। इंसान अफसोस करेगा लेकिन उस वक्त अफसोस करने से कोई फायदा नहीं। इंसान मर जाता है, उसकी औलाद, उसकी नाफरमान औलाद, उसकी बागी औलाद उस बाप की प्रॉपर्टी पर आयश करती है। और कितने ऐसी फैमिलियां और घराने हैं, खानदान, बाप कमा कर चला गया, बनाकर चला गया, लेकिन इस नाफरमान बागी औलाद को उस बाप के छोड़े हुए माल से फायदा उठाने का भी फायदा उठाने की भी तौफीक नहीं मिल रही। इतने इख्तलाफात बच्चों में, इतने इख्तलाफात की बेटा एक भाई अपने भाई के खिलाफ कोर्ट में लिखाएंगे, मामला पूरी प्रॉपर्टी कोर्ट में चल रहा। जब तक कोर्ट का फैसला नहीं होगा बच्चे उस प्रॉपर्टी से फायदा नहीं उठा सकते। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, ये नाफरमान औलाद, ये बागी औलाद, ये बीवी बच्चों में जो नाफरमानी और बगावत का रुझान पैदा होता है, क्यों होता? तेरे होठों पे जमाने की बुराई कैसी, एक कतरे की समुंदर से लड़ाई कैसी। अपनी बिगड़ी हुई औलाद पे रोने वाले, खुद जरा सोच, खिलाई थी कमाई कैसी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही तरीके से, जायज और हलाल तरीके से माल कमाने की तौफीक अता फरमाए और अपने माल को जायज और हलाल रास्तों में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे माल को हमारे लिए बाईस से खैर बनाए और बाईस से फितना ना बनाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें किताब सुन्नत पर अमल करने की तौफीक दे। जो मकरूज है उन्हें अदाय के कर्ज की कोई आसान सबील पैदा फरमा। जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए आजिल कामिल अता फरमा। जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह तो हमें किताब सुन्नत पर अमल करने की तौफीक दे। हर किस्म के हादसात से, बलाओं, आफतों, बीमारियों, परेशानियों से महफूज फरमा। जब खात्मा हो तो खात्मा बिल खैर, कलबे तौहीद तरफा दे। आमीन तकब्बल या रब्बिल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन। बारक अल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन रऊफुर रहीम। الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اقول لكم ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।